बलांगीर विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होती कफ सिरप राकेटर पर्दाफाश कर बलांगीर पुलिस 18 जन को गिरफ्त कर पुलिस जोरदार होती बलांगीर पुलिस मिशन कफ सिरप व्यापक परिमाण कफ सिरप जबत सहित तीनोटी जिलार 18 जन को गिरफ्त कर पुलिस यह सहित दामी कार और बाइक जबत होती गिरफ्त भितर बलांगीर सहर अनेक युवक रही जहाँ सूचना वर्तमान समय मिल पारुछि बलांगीर पुलिस ये कड़ा कार्यानुष्ठान बलांगीर पुलिस कफ सिरप राकेट बड़ पर्दाफाश कर 18 जन को गिरफ्त जोरदार होती मिशन व्यापक परिमाण कफ सिरप जबत सहित तीनोटी जिलार 18 जन को गिरफ्त कर पुलिस या सहित दामी कार और बाइक जबत कर विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होती गोटे बड़ राकेट कफ सिरप राकेट पर्दाफाश कर गिरफ्त कर 18 जन को बलांगीर पुलिस एवं व्यापक परिमाण कफ सिरप जबत होती दामी कार बाइक पुलिस जबत कर तीनोटी जिले में कफ सिरप बेपार करुले तीनोटी जिलार 18 जन को पुलिस गिरफ्त कर बलांगीर पुलिस को बड़ सफलता मिली 18 जन को गिरफ्त कर विपुल परिमाण कफ सिरप जबत होती सहित कार और बाइक जबत होती गिरफ्त होता व्यक्ति मान भर बलांगीर सहर अनेक युवक रही कहुच्छे बड़ धरर कफ सिरप राकेट पर्दाफाश कर बलांगीर पुलिस बलांगीर पुलिस ये बड़ कार्यानुष्ठान कफ सिरप राकेट पर्दाफाश कर कफ सिरप बेपारी माने करुले दीर्घ दिन धरी कफ सिरप बेपार लिप्त थे माने बड़ धनर राकेट काम करुला या पछरे पाखापाखि तीनोटी जिलार ये सब अभियुक्त माने संपर्क थे नेटवर्क तैयारी करथिले कफ सिरप बेपार करुले राकेट रे एमाने काम करुले एमानकु गिरफ्त कर बलांगीर पुलिस 18 जन को एभली 18 जन को गिरफ्त कर विपुल परिमाण कफ सिरप मिली सहित से व्यवहार करुवा मोबाइल फोन कार बाइक आदि जबत कर बलांगीर पुलिस कफ सिरप बेपार को रोकवाई कफ सिरप जो माने बेपार करते बड़ धनर राकेट रे काम करते चढ़ाऊ कर विपुल परिमाण कफ सिरप जबत कर बलांगीर पुलिस सहित अनेक बाइक और कार जबत कर आप देखुं चित्र से व्यवहार करुवा मोबाइल फोन कार एवं बाइक को पुलिस जबत कर लगातार भाव में विभिन्न समय कफ सिरप बेपार करुवा अभियुक्त मान पुलिस गिरफ्त करता किंतु ये गोटे बड़ धरर कफ सिरप राकेट जो माने दीर्घ दिन धरी काम करते ये गोटे सहर किंबा गोटे जिलार नुहे एमाने पाखापाखि विभिन्न जिलूर आसे एकाठी होई एभली कारबार करथिले।